मेरा नाम डॉक्टर विशाल अरोड़ा है जी, मैं सीएससी प्रोफेसर हाँ जी, सीएससी डिपार्टमेंट तो। कट्ठे होने का कारण सिर्फ एक ही है जी, सानू तनखावां नहीं मिली हैं। पिछले 8 महीने की तनखावां साड़ियां पेंडिंग हैं, 4 तनखावां सारी 20 तो लैके 21 तक दियाँ, नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी की पेंडिंग ने, तो 4 तनखावां इस साल की फाइनैंशियल ईयर दी हैं। पूरे पंजाब सारे नवा स्केल मिलया है, सानू तनखावां भी मिलने के सानू परेशानी आ रही है। पिछली बारी सरकार ने अनाउंस किया, ऑन फ्लोर अनाउंस किया साढ़े फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने कि हाँ भी 15 से 30 करोड़ रुपया जी है सरकार वालों ग्रांट दी जाएगी, पर सानू इस साल सिर्फ से सिर्फ 15 करोड़ ग्रांट ही मिली है, जिनके कारण सानू तनखावां देने दे बहुत औखाई होती है। तो अगले साल भी सानू पता चलिया कि सरकार ने ग्रांट वधाई नहीं है, वह भी 15 करोड़ कंटिन्यू की है, जिंद आके सानू फिर 6 महीने की तनखा या 7 महीने तनखा मिलेगी, उस तो बाद फिर साड़ी कटियां होंगे। साड़ी सिर्फ सरकार तो एक ही मांग है कि साड़ी तनखावां जिहड़ियां हैगियां टाइम सर नीति नाल दित्तियां जाण, ते ताकि असीं अपने काम के उपर पूरा चंगी तरह कंसंट्रेट करें। देखा जाए तो सरकार का 1 साल पूरा हो चुके हैं, सिक्ख्या नूं लैके वड्डे वड्डे दावे कीते जा रहे हैं, किवें देखदे हो 1 साल दी कार्य? सरकार जो आई सी उन्होंने फ्लोर के उपर आते सार ही साड़ी गल जी सी कि तनखाह की लोड़ हैगी है, उन्होंने अनाउंस किया बकायदा चिट्ठी आई कि तुहाडी जिहड़ी तनखाह जिहड़ी ग्रांट हैगी 15 से 30 करोड़ कर दी गई है। लेकिन आंदे आंदे जिहड़ी गल हुई, अज मार्च का महीना चल रहा है, 23 खत्म हो रहा है, सरकार नवे बजट की तैयारी कर रही है, उन्होंने बजट पेश किया, तो वो सानू ग्रांट 15 करोड़ ही मिली। जे वो 30 करोड़ साड़ी हुई होंगी तो अज सानू इत्थे इकट्ठा होने की लोड़ नहीं पैंदी, साड़ी जिहड़ी पुरानी तनखावां सीगियां वो भी मिलदियां, तो जिहड़े साडा इस फाइनैंशियल दे विच जिहड़ी कंटिन्यू ब्रेक आई है तनखाह देने दे विच वो भी ना आती, तो अगे भी जे 15 करोड़ रहेगी तो सानू फिर दोबारा इकट्ठा होना पवेगा। हुण तो सारे मुलाजम यह सोच रहे हैं कि असीं अगे जा के इस तरीके नूं इस ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦਬਾਅ ਬਣਾਈਏ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਤਨਖਾਹ ਜਿਹੜੀ ਬੇਸਿਕ ਨੈਸੈਸਿਟੀ ਹੈ ਇੱਕ ਇੰਪਲੋਈ ਦੀ ਉਹ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕੇ। ਜੋ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਹੋਊਗੀ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ 70% 80% ਜਿਹੜੇ ਫੈਕਲਟੀ ਸਟਾਫ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ 'ਚ ਆ ਚੁੱਕਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤਨਖਾਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ। ਇੱਕ ਬੇਸਿਕ ਜਿੱਥੋਂ ਉਹਨੇ ਅਰਨਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਉਹਨੇ ਸਾਰੇ ਕਰਦਾ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਰੋਸ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਸਟੇਟ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਟੀਚਿੰਗ ਨੋਨ ਟੀਚਿੰਗ ਸਟਾਫ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਸਾਡੀਆਂ 8 ਮਹੀਨੇ ਦੀਆਂ ਤਨਖਾਹਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਪੈਂਡਿੰਗ ਆ, ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਸਾਡੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਜੋ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ 15 ਕਰੋੜ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਵਧਾ ਕੇ 30 ਕਰੋੜ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤੀ ਸੀ ਸਾਡੇ ਫਾਈਨਾਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ, ਮਾਰਚ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਖਤਮ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ 15 ਕਰੋੜ ਹੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਜੋ ਵਾਅਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ 'ਚ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਨਿਭਾਇਆ, ਅਤੇ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਦਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਸਾਨੂੰ 15 ਕਰੋੜ ਹੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਤਨਖਾਹਾਂ ਲਈ ਸਾਨੂੰ 30 ਕਰੋੜ ਦੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁੱਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਚੱਕਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਸਕੂਲਾਂ ਤੱਕ ਸੀਮਤ ਨਾ ਰਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਲਜ ਅਤੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰਾਂ ਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਤਨਖਾਹ ਦਿੱਤੇ ਵਿੱਦਿਆ ਨਾਲ ਦਾ ਉੱਚਾ ਪੱਧਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਸਾਡੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਗ੍ਰਾਂਟ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਤੁਸੀਂ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਬਣੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਜੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਮੋਟੋ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੋ, ਜੋ ਕਿ ਸਰਹੱਦੀ ਖੇਤਰ 'ਚ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ, ਇਸ ਦੀ ਜੋ ਗ੍ਰਾਂਟ ਹੈ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰੋ, ਜੋ 15 ਕਰੋੜ ਗ੍ਰਾਂਟ ਆਪ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਇਸ ਨੂੰ 30 ਕਰੋੜ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਅਤੇ ਜੋ ਆਪਣਾ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਸਰ ਤੁਹਾਡਾ ਪੂਰਾ? ਮੇਰਾ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਹੈ ਜੀ। ਕੀ ਨਾਮ ਕੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਪਰਮਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ। ਸਾਡਾ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਡਿਮਾਂਡ ਇਹ ਹੈ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਵੀ ਬਜਟ ਵਿੱਚ 22-23 ਸੈਸ਼ਨ ਦਾ ਉਹਦੇ 'ਚ 15 ਕਰੋੜ ਤੋਂ 30 ਕਰੋੜ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬਣੀ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ 3 ਸਾਲ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ 15-15 ਕਰੋੜ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਬਟ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦਾ ਐਕਸਪੈਂਡੀਚਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖੇ ਗਏ ਵੀ 15 ਕਰੋੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਕੀ ਗੱਲ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਚਲੋ ਕਰਤਾ, ਇਟ ਇਜ਼ ਬੈਟਰ ਕਿ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਬਟ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਇੱਧਰ ਜੋ ਸੈਲਰੀਆਂ ਨੇ DA ਲੱਗਦਾ ਔਰ ਵਾਈਸ ਸੈਲਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਦੇਖਣਾ ਪਏ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੂੰ। ਔਰ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜੋ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਾਰਾ ਸਟੇਟ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦਾ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਾਂ ਓਵਰਆਲ ਤੁਸੀਂ ਓਵਰਆਲ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਦੇਖ ਲਓ, ਬੱਚੇ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਪਲੇਸਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਔਰ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਰੁਝਾਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਘਟੀ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕਾਲਜਸ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਈਆਂ ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇੱਧਰ ਜਿਹੜੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਡਾਊਨ ਚਲੇ ਗਈ। ਔਰ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਜੋ ਅੱਜ ਦੇ ਆ ਬਣਿਆ ਪਿਆ ਕਿ 2020 ਦਾ ਦਸੰਬਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਾਰਚ 2021 ਤੱਕ
उस सैलरी साड़ी पेंडिंग है। उस तो बाद जिहड़ा आ फाइनैंशियल ईयर चल रहा ये सानू 6 महीने की सैलरियां मिली हैं और 4 महीने ये पेंडिंग हो गई, 4 हो गई और 5वां महीना होर पेंडिंग और अप्रोक्सीमेट जिहड़ा साडा 10 महीने दी सैलरीज़ ने वो साड़ियाँ पेंडिंग चल रही हैं और घर का जो गुजारे है जिहड़े सिंगल अर्निंग हैंड्स ने उन्हों का गुजारा मुश्किल हो रहा। जे कोई दोनों जी ने चलो उन्हों का चलता है, बट है कि सारे इस टाइम जो इस स्टेज पर पहुँच चुके ने सारे की एज जी है वो काफ़ी हो चुकी, मोर दैन 50 ईयर्स तो अबव ने और बच्चे सारे के व्डे हो चुके हैं, उन्होंने एडमिशनस भी ने और जो एडमिशनस कराने तो उन्होंने जो अपना फीसा भी चाहिए है, बच्चों के खर्चे भी है बियर करने ने, बट है कि फैमिलीज़ के वो चल नहीं रहे और इस टाइम बहुत मुश्किल होने फिर है कि जो 30 करोड़ सैलरी बजट जोड़ा सी साडा वह 15 करोड़ किया, 15 करोड़ नाल साडा नहीं बन रहा और गवर्नमेंट ने कहा भी साडा 30 असी कर देंगे, 30 तुहानू मिल जाएगा और लारे तो लारे साडे चल रहे ने और हालात यह हुई है कि भी कुछ भी नहीं पता और हुण जो बजट भी आया उहदे विच भी साडा कोई ना नहीं है भी किते भी और जो यूनीवर्सिटी पंजाबी यूनीवर्सिटी है जां होर ने उहनां दे नां सब दे आ गए, बट है कि SBI शहीद भगत सिंह स्टेट यूनीवर्सिटी है जां गुरदासपुर है बेअंत कॉलेज जिहड़ा सीगा बेअंत यूनीवर्सिटी है उहदा भी कोई ना नहीं गा और जो बठिंडा MRS है उहदा भी नहीं है और है कि सानू तो असी तो कहने भी सारे का होए और है कि बट है कि कुछ भी नहीं हो रहा और 15 का सानू हुण सुनने से आ रहा है कि जो 15 करोड़ सी सैलरी बजट वो उन्ना ही रखिया, बट है कि सरकार ने अजे तक ओपन नहीं किया कि भी ये साडा 30 करोड़ कर दिता गया और साडा हाँ जी मंग ये करते साडी ग्रांट जी है वो जारी करो और है कि साडी जी सैलरीज ने वो सानू हर मंथ जड़िया ने वो रेगुलर मिलनी चाहिए, जबकि आप सरकार कहती है भी असी एजुकेशन वाला जड़ा है बहुत ध्यान दे रहे हैं, बट एजुकेशन वाल ध्यान दे रहे हैं कि जो टेक्निकल एजुकेशन है ये भी एक अहम है, इस तो बिना भी गुजारा नहीं गा और है कि इन्हों का कोई ध्यान नहीं दे रहे साढ़े वाल और की हो रहा, जबकि जे सानू सैलरियां नहीं मिलनगियां साडा माइंड जड़ा वो सैट नहीं होएगा, असी अदरस ड्यूटीज़ कर रहे हैं, रिटायरमेंट भी हो रही ने, रिटायरमेंट होने नाल है कि बंद की शॉर्टेज आ रही है, एक एक परसन 3-3 बंद का काम कर रहा और अगर 3-3 बंद का काम भी कर रहे हैं तो सैलरी नहीं मिल रही तो साडा गुजारा कितों चलेगा, साड़ी मंग यह है कि साड़ी जी ग्रांट है वो कम से कम 30 करोड़ वो जारी कर, जो सर्विस बेनीफिट्स ने वो सारे गवर्नमेंट को देने पड़ते, साड़ी यह डिमांड है सारे की। कितना इस यूनिवर्सिटी के मुलाजम है प्रोफेसर है स्टाफ करीब करीब 175 के करीब इतने स्टाफ मैंबर सारे मिला के हैं, फैकल्टी टीचिंग नॉन टीचिंग मिला के स्टाफ है, ये सारे बहुत मेहनत नाल अपना काम कर रहे हैं। ये BTech है, BCOM है, BCA है, PGDCA है, MCA है, अपने BSc एग्रीकल्चर है, आर्किटेक्चर है, होर बहुत सारे वोकेशनल कोर्सेज चल रहे हैं, नाल डिप्लोमा भी चल रहा है तो PhD भी कराई जा रही है। बच्चे कितों कितों आते हैं? बच्चे सारे पंजाब तो आते हैं, पंजाब के पिछड़े खेतरों चो बॉर्डर एरिए जो गरीब है ज़्यादा बच्चा वह आ रहा है तो बाहरिया जूनियर अपने स्टेट्स के भी जिमें बिहार है UP है बंगाल है इतों भी बच्चे साढ़े को पढ़ते हैं। दिक्कत की आ रही है? दिक्कत यह आ रही है भी जदों का यह बाहर का ट्रेंड चलिया उदों के बच्चों के जो अमीर बच्चे ने उन्होंने बाहर जाने का ट्रेंड बढ़ गया, बच्चे घट गए हैं। सरकार ने पिछले मेरे ख्याल से 15 साल तो कोई फीस नहीं बधाई है, पहला फीस के नाल कॉलेज का गुजारा यूनिवर्सिटी का गुजारा चल जाता सीगा पर हुण फीसा दे नाल गुजारा नहीं चलता क्योंकि इको फीस है, तनखाह वधिया ने खर्चे वधे ने उस फीस नाल हुण गुजारा नहीं चल सकता, इसलिए सरकार नूं इह ग्रांट देनी ही पएगी जे यूनीवर्सिटी चलाउणी है। कितनी ग्रांट जिहड़ी है सरकार ने पहले कही सी हुण कितनी दे रही है? सरकार ने 2022-23 दे बजट विच सरदार चीमा जी ने अपने फाइनेंस मिनिस्टर जी ने साडी ग्रांट डबल करन दी मतलब 15-30 करोड़ करन दा सैशन दे विच ऐलान कीता सीगा, पर जो हुण तक सानू ग्रांट जारी हुई है वो 15 करोड़ ही जारी हुई है। इस बारे साढ़े इत्थे ग्रामीण के विधायक श्री रनीश दहिया जी ने क्वेश्चन भी पुट किया विधानसभा के पर उसका भी कोई जवाब नहीं आया है, तो इसलिए साड़ी तो यही साड़ी मंग है कि जो सरकार ने ग्रांट अपने ऐलान किया घट्टो घट्ट उन्नी ग्रांट तो सानू जारी की है। मेरा नाम सतेंद्र कुमार है।